हेलो स्टूडेंट्स, यू आर अगेन वेलकम इन माय चैनल मैथ्स बाय राजेश कौशल। स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था अबाउट द रिलेशंस। इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस अबाउट द फंक्शन एंड द टाइप्स ऑफ फंक्शंस। ओके, इससे पहले कि हम आगे बढ़े, वही मेरा कहना वही है, बाकी आप लोग को समझदार हो, दैट इज दिस। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक फंक्शन। स्टूडेंट्स, पिछली टॉपिक में हमने डिस्कस किया था अबाउट द रिलेशन। इन दिस टॉपिक वी विल स्टडी अबाउट द स्पेशल टाइप ऑफ रिलेशन दैट इज कॉल्ड द फंक्शन। इट मींस फंक्शन इज व्हाट? अ रिलेशन f सच दैट x टू y इज सेट टू बी अ फंक्शन इफ एवरी एलिमेंट ऑफ सेट x हैज वन एंड ओनली वन दैट इज यूनिक इमेज इन y। इट मींस a function f such that x to y is a room which links every element x belongs to x to a unique element fx belongs to y. X belongs to x, that is x is called the domain and y is called the codomain. It means, for example, let us suppose 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, whatever the elements are, 1, this one, this one, this, this. Is it a function or not? Since 1 has two images, x and y, y में 1 को दिखाई दे रहा है कि दो इमेज हैं, 5 भी है और 6 भी है, that's why it is not the function. दूसरा example लेते हैं, मान लीजिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Is it a function or not? Yes, it is the function. 1 has the unique image 5, 2 has the unique image 5, 3 has the unique image 5, 4 has the unique image 5. 5 सभी की image है, लेकिन सभी element की एक single image आ रही है. That's why it is the function. Let us take another example. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. This. 1 has the image 5, 2 has the image 6, 3 has the image 7, and 4 has the image 8. So, yes, it is the function. इसके बारे में ये 9 इसमें नहीं है, हम बाद में डिस्कस करेंगे. तो that is the function. Let us take another example. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Is it a function or not? No, it is not the function. यहाँ पे लिखा हुआ है every element of x, यानी every element of set x. तो it means 4 does not have any image in y. This is x, this is y. यानी 4 की कोई image नहीं है, इसलिए ये function नहीं है। हम या ये हम ये कह सकते हैं कि F4 does not exist. So this is not the function. Is it clear? Now we will discuss about the types of functions. In this section we will study about the one-one function, many-one function, onto function and into function. One-one function means what? One-one function is a function in which every element of domain, every element of set X has its unique image in this one. Distinct image होनी चाहिए 5, 6, 7, 8, यानी distinct element of x has the distinct image in y. Is it clear? 1 की image क्या है? 5 है, 2 की image 6 है, 3 की image 7 है, 4 की image 8 है. So this is known as 1-1 function. And simply it is also, ये दूसरा भी नाम हम इसको लिखते हैं, that is injective. Injective. या इसको हम फंक्शन को क्या बोलते हैं? इंजेक्शन बोलते हैं. दैट इज इंजेक्शन फंक्शन. इट मींस 1-1 इंजेक्टिव. इज इट क्लियर?
Second is many one function. Many ones means simply this is called the not one one. It means let us suppose this is x, this is y. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. चाहो तो इसको लिखना है, लिख लीजिए, चाहो नहीं लिखना है। 1 की इमेज क्या है? 5. 2 की इमेज क्या है? 5 वाली है। It means यहाँ पे है distinct element की इमेज distinct होनी चाहिए, यानी हर element की इमेज different होनी चाहिए। तो that is called the one one function. It means if x1 is not equal to x2, one one function के लिए, if x1 is not x2, it means fx1 is not equal to fx2. Is it clear? Or in other word, if fx1 equal to fx2, यानी अगर दो इमेज इक्वल आ रही हैं, तो it means that is equal to x1 equal to x2. This is the method to prove the function is one one or not. अगर x1 और x2 दो एलिमेंट इक्वल नहीं है तो वो फंक्शन वन वन होगा, उनकी इमेज इक्वल नहीं आनी चाहिए, और अगर इमेज इक्वल आ रही है बाय चांस तो वो एलिमेंट भी इक्वल होने चाहिए। फॉर एग्जांपल, अगर मैं दूसरा यहाँ पे एक एग्जांपल लूं, 1 2 3 4 5 5 6 7, आपको यहाँ दिखाई दे रहा है कि इसमें दो एलिमेंट देखता हूं मैं यहाँ पे 1 2 3 4 5 5 6 7, तो वन की इमेज दिस वन दिस एंड दिस, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि दोनों में ही 5 इमेज इक्वल आ रही है, यानी यहाँ पे f1 इक्वल टू f2 आ रहा है, सॉरी इसको 1 मान लेते हैं, f1 इक्वल टू f1 आ रहा है और इसमें f1 इक्वल टू f2 आ रहा है। यहाँ क्या है, 1 इक्वल टू 1, दो इमेज तब इक्वल आ रही है जब हमारे दोनों एलिमेंट भी इक्वल है, तो इसका मतलब हम चाहें तो इसको यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, तो ये बचेगा 1 2 3 1 3 4 और यहाँ बचेगा 5 6 7, तो दिस इज वन वन फंक्शन। और अगर यहाँ पे हम देखें कि दो इमेज इक्वल आ रही है बट 1 is not equal to 2, यहाँ पे 1 equal to 1 आ रहा है, तो ये दोनों कंडीशन यहाँ पे हमारी फॉलो हो जाती है कि एफ एक्स वन इक्वल टू एफ एक्स टू अगर आ रहा है तो एक्स वन इक्वल टू एक्स टू भी होना चाहिए, तो ये फंक्शन वन वन होगा। दूसरे कंडीशन में हम अगर ये कहें कि एफ एक्स वन इक्वल टू एफ एक्स टू अगर आ रहा है बट एक्स वन इज नॉट इक्वल टू एक्स टू, तो ये फंक्शन हमारा वन वन नहीं है, लाइक दिस। इज इट क्लियर? बात करते हैं अब ऑन टू फंक्शन की। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ऑन टू फंक्शन? तो हमारा ये फंक्शन कैसा हुआ अभी, ये वन वन हुआ एंड दिस इज नॉट वन वन, और इसी को हम मैनी वन भी बोलते हैं, यानी हमें अगर नॉट वन ये मैनी वन प्रूव करना है तो हम सिर्फ उसको दिखा देंगे कि वो वन वन नहीं है। इज इट क्लियर? वी हैव वी विल डिस्कस अबाउट दिस वन इन बाय टेकिंग एन एग्जांपल, बट बिफोर दिस यू हैव टू नो अबाउट द ऑन टू फंक्शन। अब ये हमारा ऑन टू फंक्शन क्या है? ऑन टू फंक्शन का मतलब है यहाँ पे इसी में दोनों में देखिए कि हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि इसमें आपका क्या आ रहा है, को डोमेन में कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं बचना चाहिए जिसकी कोई प्री इमेज ना हो। तो यहाँ पे कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं बचा हुआ है जो किसी ना किसी एलिमेंट एक्स में से अटैच ना हो, इसका मतलब उसकी कोई प्री इमेज नहीं होगी। स्टूडेंट एक चीज का इससे पहले मैं आगे बढ़ू, इसमें ध्यान रखिएगा, आपको ऑलरेडी पहले बताया गया हुआ है कि ये एलिमेंट ये सेट डोमेन कहलाता है, ये सेट को डोमेन कहलाता है। अब 1 की इमेज 5 है, 2 की इमेज 6 है, 3 की इमेज 7 है, 4 की इमेज 8 है, लेकिन हम इसका अगर उल्टा करते हैं तो 5 की प्री इमेज 1 है, यानी 1 की इमेज 5 है तो 5 की प्री इमेज 1 है। इट मींस ऑन टू फंक्शन की अगर मैं बात करता हूं तो को डोमेन में कोई भी एलिमेंट, यहां दिखाई दे रहा आपको 8 बचा हुआ है, तो को डोमेन में ऐसा कोई भी एलिमेंट नहीं बचना चाहिए जो इन किसी भी एक एलिमेंट से अटैच हो ना हो। तो इसका मतलब अगर अटैच है सभी तो ये ऑन टू फंक्शन कहलाता है, और अगर अटैच नहीं है सारे एलिमेंट, यहाँ पे 8 की कोई प्री इमेज नहीं है, तो ये आपका नॉट ऑन टू बोला जाता है। ठीक है, नॉट ऑन टू को सिंपली हम इन टू भी बोलते हैं,
तो इसका मतलब ये क्या हुआ, इंजेक्टिव, और इसका जो ऑन टू का वर्ड आता है दैट इज कॉल्ड द सब्जेक्टिव, यानी इसको हम सब्जेक्शन भी बोलते हैं ऑन टू फंक्शन को, सब्जेक्शन। इज इट क्लियर? सो स्टूडेंट, वन वन फंक्शन इज व्हाट, अ फंक्शन एफ सच दैट एक्स टू वाई, इसको फ्रॉम बोलते हैं, एफ फ्रॉम एक्स टू वाई। एफ फ्रॉम एक्स टू वाई का मतलब होता है आपका कि ये आपका अगर x है, ये y है, और ये आपका फंक्शन इस तरह से आ रहा है भाई, तो इसका मतलब इसके जो चार या पांच जो भी एलिमेंट हैं वो इधर इससे अटैच हो सकते हैं। वो कौन से होंगे वो तो बाद की बात है, वन वन है, मैनी वन है, वो अलग चीज है। तो ए फंक्शन f फ्रॉम x टू y इज डिफाइंड टू बी वन वन और इंजेक्टिव इफ द इमेजेस ऑफ डिस्टिंक्ट एलिमेंट, डिस्टिंक्ट मींस डिफरेंट एलिमेंट ऑफ x under f are distinct. It means for x1, x2 belongs to x. If fx1 equal to fx2, if two images are equal, then it must be x1 equal to x2. So this is the function 1-1 or injective function. Similarly, onto function, a function f from x to y is said to be onto or surjective function if every element of y means codomain, every element of y is the image of some element of x under f. It means for every y belongs to y, it means codomain ke pratyek, each and every element ke liye there exists, ye symbol there exists ka aise bhi laga sakte ho, itna na likh ke aise itna bhi likh sakte ho sir. For every y belongs to y, there exists an element x belongs to x such that fx equal to y, यानी अगर हम y में से कोई भी एक जनरल एलिमेंट चूज करते हैं तो वो किसकी इमेज होनी चाहिए, किसी एक एलिमेंट की इमेज होनी चाहिए। ओके स्टूडेंट्स, क्लियरली अब आप देख रहे हो यहाँ पे कि लेट अस सपोज द फर्स्ट एग्जांपल इज 1 2 3 4 a b c d, 1 की इमेज a, 2 इमेज b, 3 की इमेज c, 4 की इमेज d, तो इट मींस वन एलिमेंट की वन इमेज है, यानी डिस्टिंक्ट एलिमेंट की डिस्टिंक्ट इमेज है। So this is known as 1-1 function. Is it clear? Now this is one की image A आ रही है, two की image भी same A है, तो इसका मतलब ये not 1-1 है। Clear? Now come to the third. One की image A, two की image C, three की image B, four की image D. Clear? तो ये भी कैसा है भाई? 1-1 फंक्शन। सेम यहाँ पे 1 और 2 दोनों की में सेम आ रही है, तो दैट इज कॉल्ड द मेनी वन या नॉट 1-1। अब बात करते हैं ऑन टू की। यहाँ पे आपको इसमें कोई भी एलिमेंट नहीं बचा हुआ है, तो इसका मतलब सभी की कोई ना कोई प्री इमेज दे रखी है, तो दैट्स व्हाई दिस इज ऑन टू फंक्शन। यहाँ पे भी आपका क्या बचा हुआ है, एक भी फंक्शन कोई नहीं बचा हुआ इसमें, तो दैट्स व्हाई दिस इज ऑल्सो ऑन टू फंक्शन। इसमें आपका e है जो जिसकी कोई प्री इमेज नहीं है, दैट्स व्हाई दिस इज नॉट ऑन टू, एंड सिंपली दिस इज नोन एज इनटू फंक्शन। इन दिस आल्सो d यहां पे बचा है जिसकी कोई प्री इमेज नहीं है, तो दैट्स व्हाई दिस इज नॉट ऑन टू। इट मींस आप यहां से आप देखोगे कि ये 1-1 भी है और ऑन टू भी है, ये 1-1 नहीं है बट ऑन टू है, ये 1-1 है लेकिन ऑन टू नहीं है, और ना ये 1-1 भी नहीं है और ऑन टू भी नहीं है। आपको ये कुछ एग्जांपल्स थे जो आपको मैंने दिखाए यहाँ पे। अब जो फंक्शन 1-1 और ऑन टू दोनों होता है, इट मींस वो इंजेक्टिव भी हो गया और सब्जेक्टिव भी हो गया, तो जो ये दोनों फंक्शन कहलाता है, तो दैट इज नोन एज बाइजेक्टिव। इट मींस इफ यू हैव टू प्रूव दैट गिवन फंक्शन इज बाइजेक्टिव, देन यू मस्ट प्रूव द फंक्शन इज इंजेक्टिव एज वेल एज सब्जेक्टिव, इट मींस 1-1 एज वेल एज ऑन टू। लेट अस टेक एन एग्जांपल, इफ f सच दैट 1 2 3 2 5 6 7 8 एंड f इज गिवन बाय 1 5 2 6 3 7, then you have to prove, you have to show that f is 1-1 and not on 2.
यानी so that f is 1 1 but not on 2. Clear? So the solution is, you first of all you have to prove that f is 1 1. Clearly function can be written as fx equal to y, and similarly this can be written as f equal to, this is an ordered pair xy such that x belongs to x and y belongs to y. So this is the function, this can be written as f1 equal to 5, f2 equal to 6 and f3 equal to 7. So clearly 1 has the image 5, 2 has the image 6, 3 has the image 7. If we have to draw the Venn diagram by this one, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. So 1 has the image 5, 2 has the image 6 and 3, 7. This is x and this is y and this is the function from x to y. So clearly 1 has the image 5, 2, 6 and 3, 7. That's why every distinct element have the distinct images. यानी सभी different element की different image आ रही है, किसी की भी same image नहीं आ रही है. That's why this function is 1 1. चाहो तो आप इतना लिखकर यहाँ पे लिख सकते हो, since distinct element elements have distinct images. Clear? Yeah. Every element या distinct element belongs to किसमें? X, यानी 1 3 5 लिख सकते हो इसके प्लेस पर. 1 2 3 have the distinct images in 5 6 7 and 8. That's why the given function is 1 1. But now you have to prove that function is not onto. तो not अगर आ रहा है तो not onto का मतलब है आपको सिर्फ एक example दे दीजिए कि वो किस वजह से onto नहीं है. यहाँ पे 5 image आ गई किसकी, 1 की. 6 image आ गई किसकी, 2 की. 7 image आ गई किसकी, 3 की. But 8 एक ऐसा element codomain में बचा हुआ है जिसकी कोई प्री इमेज नहीं है. इसका मतलब आप यहाँ पे लिख सकते हो, since 8 belongs to 5 6 7 8, यानी belongs to codomain which do not have any pre-image, belongs to किसमें, 1 2 3. That's why the function is not onto. Let us take another example that a equal to r minus 3 and b equal to r minus 1. Consider the function f from a to b defined by fx equal to x minus 2 upon x minus 3. Is f 1 1 and onto? Justify your answer. For this one, first of all we have to prove that f is 1 1 and onto. Either f is 1 1 or onto. So here A is equal to R minus 3 and B equal to R minus 1. It means X does not belongs to 3 and R does not equal to, equal to 3 or Y. क्योंकि इसमें Y आएगा next topic, तो Y does not equal to 1. It means for 1 1. fx1 equal to fx2, it means we have to take two images are equal, then fx1 equal to x1 minus 2 upon x1 minus 3 is equal to x2 minus 2 upon x2 minus 3. Now you have to cross multiply x1 x2 minus 3x1 minus 2x2 or minus minus plus 6 is equal to, similarly
x1 x2 minus 2x1 minus 3x2 and minus minus plus 6. 6 will be cancelled out and x1 x2 is also will be cancelled out. Minus 3x1 minus 2x1. इधर माइनस है तो इधर आके प्लस हो जाएगा इक्वल टू माइनस थ्री एक्स टू और इधर माइनस टू एक्स टू है तो इधर प्लस टू एक्स टू हो जाएगा तो दैट इज इक्वल टू माइनस थ्री प्लस टू माइनस एक्स वन इक्वल टू माइनस एक्स टू माइनस विल बी कैंसिल आउट सो एक्स वन इक्वल टू एक्स टू अभी आपको वन वन के लिए यूज किया था इफ एफ एक्स वन इक्वल टू एफ एक्स टू इट इम्प्लाइज एक्स वन इक्वल टू एक्स टू देन एफ इज वन वन सो एफ इज वन वन फंक्शन इज इट क्लियर नाउ वी हैव टू प्रूव दैट एफ इज ऑन टू फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू यूज वी हैव टू टेक एफ एक्स एफ एक्स मीन्स बिलोंग्स टू को डोमेन सो एफ एक्स इक्वल टू लेट इट इज जनरल पॉइंट वाई क्लियर वेयर वाई इज नॉट इक्वल टू कितना होना चाहिए वाई नॉट इक्वल टू वन होना चाहिए यानी वाई बिलोंग्स टू बी होगा और बी में वन की वैल्यू नहीं आनी चाहिए वन एफ एक्स कितना है एक्स माइनस टू अपॉन एक्स माइनस थ्री इक्वल टू वाई नाउ यू हैव टू क्रॉस मल्टीप्लाई दैट इज एक्स माइनस टू इक्वल टू एक्स वाई माइनस थ्री वाई देन एक्स माइनस एक्स वाई इक्वल टू टू माइनस थ्री वाई एक्स विल बी टेकन आउटसाइड वन माइनस वाई इक्वल टू टू माइनस थ्री वाई सो एक्स इक्वल टू टू माइनस थ्री वाई अपॉन वन माइनस वाई इट मीन्स थ्री वाई माइनस टू माइनस साइन टेकन आउटसाइड वाई माइनस वन एंड वेयर दैट इज बिलोंग्स टू एक्स किसमें आएगा x belongs to a so it means belongs to a where y is not equal to 1 क्योंकि y की वैल्यू अगर 1 नहीं आएगी तो इसका मतलब ये वैल्यू किसमें बिलोंग करेगी a में बिलोंग करेगी तो इसका मतलब क्या प्रूव किया हमने कि y की वैल्यू जो x की वैल्यू आ रही है हमने y दिया था और y कितने किसमें आया इसमें fx में आया अब हमें प्रूव करना है कि ये जो x में बिलोंग कर रहा है वैल्यू ये वैल्यू किसकी प्री इमेज है y की प्री इमेज है तो अब हम इसको लेकर चलेंगे f 3y minus 2 upon y minus 1 equal to यानी अब fx में x के प्लेस पर ये पुट करना है इज इट क्लियर सो fx यानी x x का मतलब 3y minus 2 upon y minus 1 minus 2 upon x माइनस थ्री एक्स का मतलब थ्री वाई माइनस टू अपॉन वाई माइनस वन माइनस थ्री यानी x माइनस टू अपॉन x माइनस थ्री तो इसको हमें प्रूव करना है यहां पे एलसीएम लीजिए एलसीएम कितना आएगा दोनों का तो इसमें एलसीएम आया y माइनस वन दोनों में तो y माइनस वन कैंसिल हो जाएगा दोनों का तो ऊपर बचेगा कितना f 3y minus 2 upon y minus 1 equal to that is 3y minus 2 minus 2 into y minus 1 upon y minus 1 आएगा LCM यहां भी नीचे y minus 1 आएगा दोनों cancel हो जाएंगे that is 3y minus 2 minus 3 into y minus 1 So this will be solve करने पर क्या आएगा 3y minus 2 minus 2y minus minus plus 2 upon 3y minus 2 minus 3y और minus minus plus 3 ऊपर 2 cancel हो गया नीचे 3y cancel हो गया that is 3y minus 2y y upon 3 minus 2 1 so this is equal to y एंड हम क्या लेकर चले थे fx equal to y लेकर चले थे यानी हमने कोडोमेन में से वो जनरल वेरिएबल क्या चूज किया था y चूज किया था और y किसकी इमेज आई है
इस एलिमेंट की वैल्यू है, और ये एलिमेंट किसमें बिलोंग कर रहा है, ए में बिलोंग कर रहा है। तो इसका मतलब जनरल एलिमेंट अगर चूज किया है तो इसका मतलब कोडोमेन में कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं बचा हुआ है जिसकी कोई प्री इमेज ना हो। सो एफ इज ऑन टू। सो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हमने पढ़ा फंक्शन और इस टाइप्स ऑफ फंक्शंस, जिसमें हमने 1-1 ऑन टू इट मींस इंजेक्टिव सब्जेक्टिव, और अगर दोनों है तो बाइजेक्टिव होगा फंक्शन। तो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, जिसमें हम डिस्कस करेंगे अबाउट द कंपोजिट फंक्शन एंड इनवर्टिबल फंक्शन। तब तक नमस्कार, बाय बाय। और हाँ दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना, और हमारे चैनल मैथ्स बाय राजेश्वर चौहान को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारी नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।